एक बार एक चिड़िया ने मधुमक्खी से पूछा कि तुम इतनी मेहनत से शहद बनाती हो और इंसान आकर उसे चुरा ले जाता है तो तुम्हें बुरा नहीं लगता। तो इस पर मधुमक्खी ने बहुत ही सुंदर जवाब दिया, इंसान मेरा शहद तो चुरा सकता है मगर वो कभी मेरे शहद बनाने की कला नहीं चुरा सकता। निष्कर्ष, कोई भले कितनी भी स्मार्ट क्यों ना हो, वो सिर्फ आपके काम को कॉपी कर सकता है लेकिन आपके टैलेंट को नहीं चुरा सकता। इसलिए किसी से धोखा खाने या नुकसान होने के बाद हार मत मानिए, अपने हुनर के बल पर फिर से कोशिश कीजिए।